हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो जैसा कि मेरे पहले कुछ वीडियोस में मैंने आपको दिखाया कि हमारे यहाँ कितना सीवियर स्नो स्टॉर्म आया था, तो हम लोगों को काफ़ी परेशानियाँ हुई उसमें, लेकिन हम लोगों ने काफ़ी एंजॉय भी किया। तो उन्हीं में से कुछ फन मोमेंट्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इस वीडियो में। तो देखिए स्नो में हमने कितना एंजॉय किया। तो बच्चों ने खूब स्लाइड किया, तो अर्जुन बहुत सारी स्लाइड्स की अर्जुन को बहुत मज़ा आ रहा था ये करने में। तो अब अर्जुन नील को स्लाइड करवा रहा है, उसकी हेल्प कर रहा है, उसे पुश कर रहा है। तो ये देखिए अर्जुन फिर से स्लाइड करेगा। अर्जुन को बहुत मज़ा आ रहा है ये करने में। तो अर्जुन कह रहा है मुझे फास्ट करो, फास्ट करो। इस तरह अर्जुन ने बहुत एंजॉय किया और हम लोगों ने भी सबने खूब स्लाइड्स की। बर्फ में ऐसे फिसलने में बहुत मज़ा आ रहा था। देखिए अर्जुन कितना हैप्पी हो रहा है, खूब डांस कर रहा है स्नो में। क्योंकि इतनी स्नो कभी भी टेक्सास में नहीं पड़ती है, तो ये तो बहुत ही हम लोग के लिए सरप्राइज था। करीब 10 साल बाद इतनी स्नो पड़ी थी। तो अभी देखिए मैं भी ट्राई कर रही हूँ स्लाइड करने का। ये देखो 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 देखो। और मेरी स्लाइड सबसे अच्छी गई थी सब में। देखिए कितनी अच्छी दूर तक एकदम फिसलती चली गई। और स्नो के साथ खेला, खूब मज़े किए। अब ये दोनों मिलके पापा को पुश कर रहे हैं। मस्त है ना? The launch. अब गया ना? Come on, you have to push me. नील करता अच्छे से। ओह माय गॉड। अर्जुन हेलो। तो आप देख सकते हैं आज यहाँ कितनी स्नो पड़ रही है भयंकर। इतनी एक्सपेक्ट नहीं की थी कि इतनी स्नो पड़ेगी। सारे लोग एक्साइटेड हो गए स्नो में खेलने। कल रात भर काफ़ी स्नो हुई थी और आज दिन में भी स्नो हो गई, बहुत ज़्यादा स्नो हुई है। ओह माय गॉड, अभी तो विंडी भी हो गया है, स्नो के साथ साथ विंडी भी। आप देख सकते हैं कितना ठंडा चारों तरफ स्नो है।
और विंडी बहुत हो रहा है, बहुत विंडी है। अब तो खड़े रहना मुश्किल हो रहा है। वॉक करने के लिए निकले स्नोफॉल में, हमने सोचा चलो थोड़ा स्नोफॉल में वॉक करते हैं स्नो के साथ, तो बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब बिल्कुल डैलस में तो कभी स्नो होती नहीं है, करीब 10 साल बाद यहाँ इतनी स्नो पड़ी है। स्नो स्टॉर्म आया एक्चुअली इतना खतरनाक स्नो स्टॉर्म आया है कि पूरा वाइट हो गया। हाथ बिल्कुल जमे जा रहे हैं, फ्रीजिंग कोल्ड है एकदम, -16 डिग्री, बहुत ठंडा है। देखिए फिर से स्नो स्टार्ट हो गई है, धीरे धीरे कम हो जाती है, फिर एकदम से फिर पड़नी स्टार्ट हो जाती है। देखिए कितनी स्नो हो रही है भयंकर, वो सो चिल्ड। देखिए सामने सारे बच्चे कितने स्नो में फन कर रहे हैं, घरों के अंदर से बकेट ले आए हैं और उसमें स्नो भर के पता नहीं कहाँ लेके जा रहे हैं। मैं तो एकदम इतनी खुश थी कि बिल्कुल जैसे बच्चे की तरह बन गई थी, बिल्कुल इतना मज़ा आ रहा था स्नो से खेलने में। बहुत ज़्यादा मुझे स्नो पसंद है। ओह माय गॉश, सो हैवी। इतनी स्नो मैंने लाइफ में कभी नहीं देखी, फर्स्ट टाइम है। बहुत तेज़ हो रही है इस समय, वाह। Oh! Yeah, so today we're like going to the No! Bye-bye. बाय हाथ से नहीं छुओ। इन लोग को बहुत ठंड लग रही है, लोग बार बार अंदर चले जाते हैं, फिर बाहर आ जाते हैं। आजकल सारे बच्चे घर में ही खेलते हैं अंदर, स्नो की वजह से कोई बाहर नहीं निकल पा रहा है खेलने के लिए। देखिए बच्चे स्नो फाइट कर रहे हैं कितना मज़ा आता है स्नो फाइट करने में। और बहुत ही शराफत के साथ फाइट कर रहे हैं, ये नहीं है किसी के फेस पे फेंक दें, आराम से बैक में फेंक रहे हैं स्नो, कहीं फेस पे ना लग जाए। तो अभी ये देखिए स्नो बहुत तेज़ हो गई है, मेरा तो घर के अंदर जाने का ही मन नहीं कर रहा। मुझे स्नो बहुत ज़्यादा पसंद है, जब भी स्नो होती है मैं पूरे टाइम ज़्यादा से ज़्यादा घर से बाहर ही रहती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है स्नो गिरती है तो। और अर्जुन यहाँ पर स्नो कैसल बनाने की कोशिश कर रहा है, पर स्नो उतनी स्टिकी नहीं है तो वो स्टिक नहीं हो रही है, तो इसलिए अच्छे से स्नोमैन या स्नो कैसल नहीं बन पा रहा है। बट अर्जुन ट्राई कर रहा है बहुत बनाने की। देखिए पहले एक बकेट में स्नो कलेक्ट करके फिर उसे गिरा के फिर उसे कैसल बनाने की ट्राई कर रहा है, बट वो बेचारा बना नहीं पा रहा है क्योंकि स्नो उस टाइप की नहीं है, वो स्टिकी नहीं हो पा रही है।
बिखरी बिखरी सी स्नो है, तो उससे कुछ बन नहीं पा रहा है, पर वो पूरी कोशिश कर रहा है बनाने की। ये देखिए सारी बिखर जाती है स्नो। उसने सोचा चलो थोड़ा खेल लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने स्नोमैन बनाने की कोशिश की है, पर स्नोमैन की जगह स्नो बर्ड बन गई है शायद, या स्नो का माउंटेन भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बिखरी बिखरी स्नो है, बिल्कुल स्टिक नहीं हो रही थी, तो वो स्नोमैन नहीं बन पा रहा था। तो चलो कुछ तो बन गया। तो ये एक बर्ड टाइप की लग रही है या माउंटेन लग रहा है, पता नहीं। आप बताइए कमेंट करके कि आपको क्या लग रहा है। तो अभी शाम का टाइम है, देखिए कितनी स्नो तेज़ हो गई है यहाँ पर। बहुत ज़्यादा स्नो इतनी तेज़ हो गई है कि बिल्कुल ऐसा लग रहा पानी बरस रहा है। ये देखिए कितनी तेज़ है। तो हम सब बाहर आ गए हैं स्नो का मज़ा लेने के लिए। अब नील भी आ गया। सारे लोग घर से बाहर आ गए हैं अभी फ़िलहाल। सब स्नो का मज़ा ले रहे हैं। बहुत तेज़ है ये स्नो। देखिए आपको दिख रही होगी साफ कितना तेज़ है। ये देखिए अब तो नील को भी बहुत मज़े आ रहा है। वैसे निकलता नहीं है ज़्यादा, बट अभी ये भी निकल आया। अर्जुन का फ्रेंड घर में ही खेल रहा है अर्जुन के साथ, पर वो अभी बार बार बाहर आता है, उसको ठंड बहुत लग रही है। तो अभी देखिए वो भी बाहर आ गया है अभी, लेकिन भाग के अंदर चला जाएगा वो भी। वो बहुत देर बाहर नहीं रुक पा रहा। अभी वो फिर से अंदर भाग गया। तो चलिए ये था हमारा स्नो का फन। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन फिर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके।